रोल नंबर वाइज है ना। 7 इधर आ जाओ। 8 इसके पीछे लाइन बननी चाहिए सीधी सीधी। तेरा रोल नंबर कितना? इधर आ जाओ। अरे 8 9 10 11 11 12 13 इधर आ जाओ 13 इधर आ जा। जल्दी। 14 15 16 सारे आ जा 15 सब। 16 17 एंड 18। अभी किसका क्लास है? फर्स्ट है। ओके अभी कौन सा पीरियड है? मैथ्स का था। अच्छा अभी प्रॉक्सी में इसको क्या बोलते हैं? गुजराती में क्या बोलते हैं? हिंदी में? और भी क्या एक वर्ड है, क्या बोलते हैं? राइफल। राइफल से क्या होता है? फर्स्ट डे वालों ने बताया। आज उन्होंने क्या किया? राइफल शूटिंग। ठीक है अभी आप लोग का भी राइफल शूटिंग हो रहा है। वहां सामने क्या है? टारगेट है। दूसरा भी क्या है? टारगेट। टारगेट। तो हमें टारगेट को देखना है। ठीक है और इसमें से मैं आपको एक गोली भर के दूंगा और उससे आपको वो टारगेट लेना है। देखो टारगेट कैसे लेंगे? बंदूक की पोजीशन दिखाता हूँ। ठीक है ये वाला लेफ्ट हैंड लेना, पहले इसको ऐसे रखना है। ठीक है अगर यहाँ से पॉसिबल है तो ये से करना है, ये आपका सही पोजीशन है, वरना ऐसे करना। ठीक है पहुँचना मैं देखो ऐसे, और ये लेफ्ट आईज को क्लोज करना है। ऐसे करके एक आँख बंद करके ऐसे निशाना लेना है सामने। ठीक है देखो अभी मैं निशाना ले रहा हूँ ना, ऐसे करके जो बलून्स को फोड़ेगा उसको मैं चॉकलेट दूंगा और जो टारगेट में लगेगा उसको सर्टिफिकेट फर्स्ट सेकंड सरता इना वो प्राइज देगा। ठीक है फोड़ दिया ना? तुमने हिट देखा है ओके कहाँ गया ये लोग बलून्स? ठीक है ऐसे सबको आपको चांस देगा। बंद कर। चलो फर्स्ट नंबर कौन है?